साथ इस बार हम अपना न्यू फ़ोन खोलने जा रहे हैं। देख सकते हैं वीवो Y15 है, अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। ये देख सकते हैं इसका डब्बा, ये है डब्बा इसका, देख सकते हैं। और ये है हमारा न्यू फ़ोन, देख सकते हैं इसका आगे का, ये देखिए आगे का। और ये है बैक, देख सकते हैं। तो दोस्तों ये मेरी बहन का है, देख सकते हैं। ये पीछे का ये फिंगरप्रिंट ड्यूल कैमरा ट्रिपल फ्लैश लाइट है। और देख सकते हैं फ्रंट का कैमरा सेंटर में है। ऑन करना दिखा देते हैं, तो देख सकते हैं, ये देख सकते हैं इसको। तो दोस्तों अभी यहाँ बाद में आपको दिखाएंगे पूरा, देख सकते हैं। और दिखाते हैं और क्या क्या है इसमें। अभी फ़ोन को रखते हैं साइड में, अब इसका अंदर खोलते हैं पार्ट। इसमें स्क्रीन गार्ड था जो हम इसमें लगा चुके हैं, इसमें स्क्रीन गार्ड आया था। ये इसका पर्स है छोटा सा, इसमें फ़ोन बैक वाला था जिसमें चाबी भी दी है इसमें, देख सकते हैं। और ये बिल है, और ये चार्जर ये ऐसा आएगा चार्जर। और ये इसका वायर देख सकते हैं हम, देखिए दोस्तों ये है चार्जर और ये है वो वायर, देख सकते हैं। सो दोस्तों हमारे चैनल आपको वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब हमारे चैनल को कर दीजिएगा और बेल आइकन दबा दीजिएगा। इसके आगे और हमारा ब्लॉग